अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज की इस वीडियो में हम बेसिकली एम्पलीफायर जो साउंड प्रोड्यूस नहीं करता और या उसका कोई आईसी का फॉल्ट हो तो हम उसको डिटेक्ट करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है तो इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको बर वक्त मिल सकें। ये आप देख सकते हैं, यहाँ से मैंने एक आईसी रिमूव की है और उसमें मुझे शक है कि फॉल्ट है। ये 3 आईसी जिस तरह लगे हैं सेम वही आईसी यहाँ पर इसी तरह लगा हुआ था, लेकिन बेसिकली मुझे उस पर शक था और वो ये आईसी है। इस आईसी का आप नंबर देख सकते हैं, C5200 है जिसको हम 5200 कहते हैं। और अभी हम इस ट्रांजिस्टर को चेक करेंगे और बेसिकली हम इसकी प्राइस की बात करते हैं तो इसकी प्राइस तकरीबन 150 तक है। मैं इसके साथ का आईसी लेकर आया हूँ मार्केट से, सेम वही मॉडल है। तो अभी हम आपको टेस्ट करके बताएंगे कि बेसिकली इन दोनों में फ़र्क है क्या। ये हम यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे। बेसिकली पहले हम इनकी टेस्टिंग कर लेते हैं। सबसे पहले आपने क्लैम मीटर को कॉन्टिन्यूटी पर सेट करना है और अपने बीप की ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। मेरा कैमरा इसको कैप्चर नहीं कर रहा, लेकिन आपको बीप की साउंड से आइडिया हो गया होगा। ये आप देख सकते हैं, हमने सेकंड और थर्ड लेग के साथ कनेक्ट की है और हमें रीडिंग देखने को मिल रही है 13.2 और साथ में बीप का साउंड भी। दूसरे पॉइंट पे हमें कुछ देखने को नहीं मिल रहा, लेकिन यहाँ पे हमें बीप की साउंड देखने को मिल रही है। अब हम पॉइंट्स चेंज करके चेक करेंगे। ये आप देख सकते हैं, सेम बीप और सेम रीडिंग। अब हम सेम वही काम इसके साथ करेंगे। ये आप देख सकते हैं, हमें कोई रीडिंग नहीं मिल रही और ना ही कोई बीप। इसका मतलब है कि हमारा जौन सा प्रीवियस ट्रांजिस्टर है था उसका 0.2 और 0.3 दोनों में शॉर्टेज थी। और ये आप देख सकते हैं, हमारा ट्रांजिस्टर C5200 सेम वही है जो इससे हमने रिप्लेस की है। सेम उसी नंबर का हम मार्केट से लेकर आए हैं और अब हम जल्दी से इसके अंदर इंस्टॉल करेंगे और फिर हम आपको इसका साउंड टेस्ट करके दिखाएंगे कि हमारी जो साइड डेड थी वह चलना शुरू हुई है या नहीं।
हमारा ट्रांजिस्टर कनेक्ट हो गया है और हमने जिस साइड पर अब स्पीकर कनेक्ट किया है ये हमारी साइड तकरीबन कम्प्लीटली ही डेड थी, कोई साउंड नहीं आता था। और अब हम इसको टेस्ट करेंगे। ये आप देख सकते हैं हमारा साउंड आना शुरू हो गया है। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने फ्रेंड्स के साथ अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल है तो इसको ज़रूर शेयर करें।